दोस्तों आप लोग जानू स्टैंड का फॉलो करते होगा कि उनने जो भी थी वह 3-4 महीने से उनके चैनल से गायब सी हो चुकी है। तो नेगेटिव कमेंट्स भी करने लग गए थे कि BMW स्टंट ने कार रेंट पर लाई थी, क्या जानू स्टंट ने कार बेच दी है, उस टाइप के हर बार जानू तो कार के बारे में बात कर चुके हैं। और इस बार भी वह बता रहे थे कि BMW कार हम थी जिस पर हमें कुछ काम करवाना था, वो काम कंप्लीट भी हो चुका है, यानी शायद से देखने को मिलेगी। साथ ही साथ वह एक और गुड न्यूज शेयर करे हुए हैं कि हमने कर ली है ऑडी, जो आप लोग भी स्क्रीन पर देख ही पा रहे होंगे।